हेलो गाइस। तो आज मेरा मन कर रहा है कि मैं आपको आज सारी पोएम करा देती हूँ, क्योंकि अपने ओनली 3 पोएम रह रही है, या फिर अपने चीवी भी रह रही है। चीवी तो हो गई भाई, तो अपनी रह रही है ट्री पोएम, डैड एंड द कैट एंड द ट्री एंड गार्डन स्नेक। सारी पोएमें बहुत मज़ेदार है, और डैड एंड द कैट एंड द ट्री जितनी बड़ी है ना उतनी ज़्यादा फ़नी है। तो चलो, मैं सोच रही हूँ कि आज आपको पहले अपने जो ट्री पोएम है उसको कराने की सोच रही हूँ। तो आज अपन सारी पोएम में कर लेते हैं, अपने कोई इतना कोर्स नहीं रहेगा। सारे बच्चे पढ़ते इतना तो पढ़ ही लेते हैं अपन, इतनी छोटी छोटी पोएम में। तो चलो प्लीज़ गाइज, आज आप मेरी तरफ से आप 5 तीनों पोएम कर लो। सोचो कि मैं भी पढ़ रही हूँ ना, जैसे कंपटीशन चलता है तो कंपटीशन में मैंने देखते से आगे पढ़ लिया, वैसे समझ लो। क्योंकि आज मेरा मन कर रहा है मैं सारी पोएमें समझा दूँ। और गाइज अपन वैसे भी बहुत पीछे चल रहे हैं सारे चैनलों से, तो मैं आज चाहती हूँ कि अपना वैसे ही। और मैंने जो भी ये टिक लगा रखे हैं, जो अपने चैप्टर कट चुके हैं वो नहीं समझाऊँगी, क्योंकि अपने को कोर्स जो कट गया है वो तो अपन पढ़ेंगे नहीं। बट अपने जो ये नंबर है, ये मेरे टीचर है उन्होंने टिक लगा दिए हैं कि कितने नंबर के आएंगे और कौन कौन से चैप्टर है, तो ये टिक लगा दिए हैं। तो अपन चलो ट्री पोएम की शुरुआत करते हैं। तो अपने ट्री पोएम आ चुकी है। ट्री पोएम है अपने, इसमें अपने पेड़ों के बारे में बताएंगे। तो टेक अ फ्यू मिनट, कुछ मिनट के लिए रुको, टू टेल वन अनदर द नेम ऑफ द ट्री। कुछ अलग नाम, मतलब नया नाम, पेड़ों का नया नाम अपन ढूंढ सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो पेड़ों का कुछ अलग नाम ढूंढते हैं। दैट्स की यू नाउ, आप जानते हो, और या हैव हर्ड ऑफ, या फिर हर्ड ऑफ मतलब मैं आपको एक बार गूगल ट्रांसलेटर से बता देती हूँ, मैं गलत पढ़ाना नहीं चाहती, क्योंकि मैं भी एक बार गलत पढ़ लिया था, मेरे टीचर ने मेरे को बहुत डांटा था। इसलिए तो मैं आपको एक अच्छा सा इसका अपन गूगल ट्रांसलेटर यूज़ कर लेते हैं। इसमें अपने हैं, तो लिखते हैं के बारे में सुनना। तो आपने इसके बारे में सुना होगा, मतलब के बारे में सुनना, आपने इसके बारे में सुना होगा। मेंशन द थिंग्स ट्री गिव, ये आप लिख प्राप्त करोगे इस पोएम में कि आपने क्या क्या चीज़ें प्राप्त की पेड़ों से। देन रीड दिस पोएम अबाउट ट्री। चलो अब इस पोएम को पढ़ते हैं, जो पेड़ों के बारे में तो है। तो अब अपन इस पोएम में है, अपने राइटर का नाम भी देख लेते हैं, शिरले बाबर। शिरले बाबर जी ने लिखी है ये पोएम। मिस्टर शिरले बाबर जी ने इतनी अच्छी पोएम लिखी है, मैंने तो पढ़ ली, पर आपको भी पढ़ा देते हैं। ट्रीज आर फॉर बर्ड्स, जो पेड़ होते हैं वो पक्षियों के लिए होते हैं, क्योंकि पक्षी उस पर घोंसला बनाते हैं, रहते हैं, और उसमें बहुत मज़े करते हैं, खेलते भी होंगे, खाना भी, पूरा उनका तो काम ही पेड़ पे होता है। बस वो उड़ते हैं, जो उड़ तो पेड़ में नहीं सकते, तो वो आसमान में उड़ के आ जाते हैं बस। और द ट्री आर फॉर चिल्ड्रन, जो पेड़ होते हैं वो बच्चों के लिए भी होते हैं, क्योंकि बच्चे जब छुपन छुपाई वगैरह कुछ खेलते हैं तब उनके मतलब बहुत काम आते हैं। और कुछ लोग तो ठंडों में उनकी छाया मतलब ठंड में धूप में बैठते हैं, तो गर्मियों में छाया में बैठते पेड़ की, और सर्दियों में तो वो अपने ये चलता रहता है। चलो अब नेक्स्ट लाइन है, ट्रीज आर टू मेक ट्री हाउसन, जो पेड़ होते हैं उनसे अपन पेड़ों के घर बनाते। ट्री हाउस तो आपने सुना ही होगा, पेड़ों के घर तो है। ट्रीज आर टू स्विंग्स ऑन, अपन जो पेड़ होते हैं उस पर झूला झूलते हैं। आप झूला झूलते ही होगे, झूले में बहुत मज़ा आता है। अगर आप गांव में जा रखे हो तो गांव में याद हो आप, मतलब आप जो भी छोटे, अपने मदर फादर से पूछना अगर आप गांव नहीं गए हो तो, कि पेड़ पर कैसे झूला लटका के बहुत मज़े से झूला जाता है। वरना आपके मम्मी पापा भी नहीं गए हो तो आप अपने दादा दादी से पूछ लीजिएगा। तो चलो नेक्स्ट लाइन है, ट्रीज आर फॉर द विंड टू ब्लो थ्रॉस, जो पेड़ होते हैं वो ठंडी हवाएं अपने तक पहुंचाते हैं। अपने को जब गर्मी लगती है तो पेड़ अपने को ठंडी हवाएं ज़रूर पहुंचाते हैं, और अगर सर्दी होती है तो वो धूप भी देते हैं। ऐसी कोई बात नहीं, ट्रीज़ अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वो अपने को क्या क्या देते हैं, सांस देते हैं, क्या क्या देते हैं, उनसे उनकी वजह से आज अपन जिंदा ही, ये समझ लो। ट्रीज आर टू हाइड बिहाइंड द हाइड एंड सीक,
पेड़ जो होते हैं वह बच्चे उसके पीछे छुपन छुपाई खेल सकते हैं। उसके पीछे एक बच्चा छुप गया, दूसरा ढूंढने गया, वो थप्पी आइस पाइस जो भी है कहते हैं। ट्रीज आर टू हैव टी पार्टीज अंडर। अपन पेड़ों के नीचे है ना बैठ के अपन चाय की पार्टी कर सकते हैं। चाहे तो अपने घर के सामने कोई पेड़ हो, अपने घर में ही अपन ने कोई पेड़ उगा रखा हो, तो अपन उसके नीचे बैठ के चाय पीते अपने को बहुत अच्छा लगता है। ट्रीज आर फॉर काइट्स टू गेट कैच। जो पेड़ होते हैं उनसे अपन जो काइट होती पतंग वो भी कैच कर सकते हैं। जैसे आपने पतंग कैच की मतलब मैं कहती हूँ आपने पतंग को पकड़ लिया, कैसे मतलब ट्री में फंस जाती है, अपने घर की छत से आता है वो ट्री, तो अपन उससे पतंग को लेके उसे उड़ाते हैं, फिर किसी को देते नहीं है, चिड़ा के देखो मेरे पास तो पतंग आ गई, तुम्हारे हमारे तो सामने पेड़ में आ गई थी, हमारे छत पे आके गिरी, हमारे नीचे गिरी। तो ये सब पेड़ों की वजह से होता है। ट्रीज आर टू मेक कूल शेड इन समर। जो पेड़ होते हैं वो ठंडी छाया देते हैं अपने को गर्मियों के अंदर। और ट्रीज आर टू मेक नो शेड इन विंटर। जो पेड़ होते हैं वो अपने को सर्दियों के अंदर बिल्कुल भी छाया नहीं प्रदान करते, मतलब देते नहीं, थोड़ी बहुत तो रहती है, वो तो शैडो पड़ेगी तो शैडो तो अपनी भी रहती है, बट अपने को ऐसे नहीं है कि छाया ही छाया में रखे हैं। ट्रीज आर फॉर एप्पल टू ग्रो एंड पियर। हाँ, इसमें फ्रूट्स आ गया कि अपने को पेड़ पौधे फ्रूट्स वगैरह देते हैं। इसमें एप्पल और पियर का ही नाम लिया है, बट सेब और नाशपाती, पियर यानी जानते क्या, पियर यानी नाशपाती होता है। एप्पल तो छोटा छोटा बच्चा जानता है, सबसे पहले ए फॉर एप्पल ही सीखता था, एप्पल यानी सेब। इसमें मतलब फ्रूट्स सारे आ गए। ट्रीज आर टू चॉप डाउन अ स्कॉल ट्रिम्बर। मतलब जब पेड़ कटते हैं तब उनमें से ऐसी आवाज आती है, ट्रिम्बर, ऐसी आवाज आती है। ट्रीज मेक मदर से। पेड़ों के लिए मम्मियाँ कहती है, माताएं कहती है, वॉट अ लवली पिक्चर टू पेंट। अपन इनमें बहुत अच्छी अच्छी पिक्चरें भी बना सकते हैं, और इनकी पिक्चरें कितनी खूबसूरत होती, कितनी। ट्रीज मेक फादर से, और ट्रीज पेड़ों के लिए पापा कहते हैं। वॉट अ लॉट ऑफ द लीव्स ऑफ रेड दिस फॉल। इनकी जब पत्तियाँ गिरती है, पतझड़ का मौसम आता है, तब ये कितने सुंदर लगते हैं। वैसे भी ट्रीज तो वैसे ही सुंदर होते हैं, हरे भरे फूल आ गए उन पे, कितनी सारी चीज़ें होती है। तो अपन नेक्स्ट पोएम पे चले। तो चलते हैं नेक्स्ट पोएम पे। नेक्स्ट पोएम है, अब अपन नेक्स्ट पोएम पे हैं, डैड एंड द कैट एंड द ट्री। मतलब पापा और एक बिल्ली और एक पेड़। तो फिर अपन इनके राइटर का नाम जान लेते हैं। राइटर का नाम है KRR राइट। KRR राइट 3 पेज की लग रही है, बड़ी पोएम लग रही है। ऐसा लग रहा है कि बहुत डर लग रहा है कि कितनी बड़ी, कितनी बोरिंग स्टोरी होगी, कितनी बोरिंग पोएम होगी ये। बट दिस इज़ द वेरी जोक पोएम, मतलब इसमें बहुत हंसी आएगी। आप अगर जोक सुनते हो तो वैसी पोएम है। अपने ऊपर जो हेडिंग है उसमें है, हैव यू एवर सीन अ कैट क्लाइंबिंग अ ट्री। सुबह उठते लोगों ने देखा, प्राप्त किया बिल्ली को एक पेड़ पर चढ़ा हुआ। Sometime a cat may climb too high and stuck in the tree. कुछ समय तक जो बिल्ली थी वो चढ़ी रही ऊंचाई पर, पेड़ पर। The poor thing cannot come down without help. वो बिना सहायक थी, मतलब उसकी कोई मदद नहीं कर रहा था, वो बहुत बुरी फंसी हुई थी। How would you help it? अब अपन उसकी हेल्प कैसे करें? Surely not like a dad in the poem. हाँ, इनमें डैड है, पोयम है, डैड पोयम में है। इज डैड अ गुड क्लाइंबर। जो पिताजी वो अच्छे चढ़ाने वाले हैं। वॉट वर इन हिज प्लान, उनके प्लान क्या है। रीड द पोयम एंड फाउंड आउट। इन पोयम में पढ़ते हैं और पहचानते हैं कि उन्होंने उस बिल्ली को बचाने के लिए क्या क्या प्लान बनाए थे। A बनाया था, B बनाया था, C तो बिल्कुल सक्सेस ही हो गया था। पर थोड़ी सी प्लान में बहुत ही हंसी आएगी बच्चों, आपको मतलब मेरे बराबर के हो ना दोस्तों, आपको बच्चों गलती से बोलने में आ गया, क्योंकि मेरे साथ छोटे छोटे बच्चे भी बैठे रहते हैं। जैसे मेरी छोटी सिस्टर है, बाकी तो और कोई नहीं, उसे ही मैं बच्ची बोलती हूँ, ठीक है। तो अपने हैं, दिस मॉर्निंग अ कैट गॉट स्टक ऑन इन आवर ट्री। इस सुबह
बहुत अच्छी सुबह थी, बट एक प्रॉब्लम थी। जो बिल्ली थी वह पेड़ की ब्रांच स्ट्रक पे बैठी हुई थी, मतलब जो तना होता है उस पे बैठी हुई थी। डैड से राइट जस्ट, डैड कहते हैं, पिताजी कहते हैं सही है, लीव इट टू मी, छोड़ दो मुझे। मैं ओनली डैड की आवाज़ निकाल रही हूँ, मेरी आवाज़ ऐसी ही है भाई। द ट्री वॉज वुबली, जो ट्री था वो बहुत वुबली का मतलब भी अपन एक बार ट्रांसलेटर पे देख लेते हैं। बबली किसने बोला भाई? वुबली बोला। बबली आ गया यार, मैं टाइप ही कर देती हूँ, वुबली इतना बड़ा वर्ड नहीं है। जैसे कि वुबली, वुबली, लड़खड़ाता हुआ। अच्छा, पेड़ जो था वो मतलब टेढ़ा मेढ़ा था, लड़खड़ाता हुआ मतलब टेढ़ा मेढ़ा होता है। द ट्री वॉज टॉल, लंबा भी बहुत था। मम सेड फॉर गुडनेस सैक डोंट फैल। मम्मी जो है वो कहती है, जो इधर देखना, मैं आपको इस पे निशान बना के दिखाती हूँ मम्मी पापा कौन है। ये देखो, ये पापा है, ये मम्मी है, ये इनकी छोटी सी गुड़िया है, इसका नाम मेरे को नहीं पता है। ये एक सीढ़ी है, ये बिल्ली है, ये ट्री है, लड़खड़ाता हुआ ऐसे, फिर ऐसे, ओह सॉरी ये हिल गया, यूँ है। हाँ जो भी है, मतलब अपने को फ़ोटो में दिख रहा है। वॉल भी है यहाँ पे एक, देखो वॉल भी है, यही है। अब चलो चलो आगे बढ़ते हैं, इतना अपने को इसमें जानकारी नहीं लेनी। मम्मी कहती अच्छी बात है, पर इन्हें बचा रहे हो, पर गिर मत जाना। फिर डैड कहते हैं फॉल, स्टॉप, स्कॉफ डैड। डैड कहते हैं गिरूंगा, और मैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। अल क्लिम्बर लाइक मी, मैं तो बहुत अच्छा क्लिम्बर हूँ भाई। अच्छा, डैड ने बोल दिया मैं बहुत अच्छा क्लिम्बर हूँ, खुद की तारीफ खुद के मुंह से नहीं करनी चाहिए। ये तो डैड की बहुत अलग सी बात है। चाइल्ड्स प्ले दिस इज, जो बच्चे हैं वो खेलते हैं इनको। दिस इज बच्ची जो है वो खेलती है इस बिल्ली के साथ, ऐसा इसमें कह रहे हैं। अपन एक बार फिर भी ट्रांसलेटर में देख लेते, मैं भी बच्ची हूँ ज़्यादा, मेरे को भी इतना नॉलेज नहीं है। तो क्या है, अच्छा बच्चा खेल रहा था, मतलब वो जो बच्ची थी छोटी सी क्यूटी सी डॉल लग रही है इस बुक, तो वो खेल रही थी। यू वेट एंड सी, आप रुको और देखो, आप रुको और देखो। यू सी एंड वेट, आप देखो बेटा। उसके पापा बोलते हैं आप रुको बेटा, आप मत चढ़ना, आप देखो। ही गॉट आउट द लैडर फ्रॉम द गार्डन शेड, जो गार्डन में मतलब गैरेज जैसे अपन गैरेज गार्डन बनाते हैं, उसमें थोड़ा सा ऐसा छाव के लिए अपन शेड वगैरह लगा के रखते हैं, क्या कहते हैं उसे, ऊपर लोहे का बनता है जो भी है, मतलब अपन उसको शायद छाया के लिए रखते शेड, मतलब मान लो छोटी सी झोपड़ी टाइप। उधर से वह सीढ़ियाँ लाते हैं, मतलब ऐसी वाली सीढ़ियाँ नहीं कि स्टेयर लिया है वो पत्थर की, वह लकड़ियों की सीढ़ियाँ लाते हैं। इट्स स्लिप, ओह अभी तो डैड कह रहे थे मैं बहुत ही अच्छा क्लिम्बर हूँ बच्चों, मैं गिरूंगा नहीं, बट ये तो गिर गए। अब कहाँ गिरे ये भी देखता है। ही लैंड इन द फ्लावर बेड्स, फूल की झाड़ियों पे गिर गया डैड। भाई बहुत ही हंसी आ रही है मेरे को तो। पहले तो कहते हैं मैं बहुत अच्छा क्लिम्बर हूँ, अब मैं कह दूँ मैं बहुत अच्छी राइटर हूँ, अब मैं लिखने बैठूँ, अरे मेरे से तो लिखने में ही नहीं आ रहा। चलो टाइपिंग ही कर लेते हैं। टाइपिंग, अब स्टोरी क्या बनाऊँ, सोचने बैठ जाऊँ तो बहुत हंसी आएगी ना आप लोगों को भी, वैसे ही मेरे को भी इस पर बहुत हंसी आ रही है, थोड़ा हंस लेते हैं, पर थोड़ी देर बाद पढ़ना भी है। चलो अगले पेज पे, थोड़ी देर मतलब इतना ही होता है, तो मैं भी नेक्स्ट पेज कर लेती हूँ, मैं बुक से पढ़ा रही हूँ ना इसलिए। अब नेवर माइंड, कोई बात नहीं, सेड डैड, डैड ऐसा कहता है, कोई बात नहीं, चलो चलता है। ब्रशेस द डर्ट, वो अपनी डर्ट जो थी उन्हें ब्रश करते, मतलब ब्रश, मतलब वो ब्रश से अपने को मतलब क्लीन करके आते। देखो इधर सीढ़ियाँ उनके गले में फंसी हुई है, वो नीचे बैठे हुए, और सारे बेचारे फूल मुरझा गए इन डैड के मोटे जैसे बैठे हुए ऐसे।
वो अपने बालों से भी हटा के आते हैं, फेस से भी हटा के आते हैं, उनके पैंट जो भी ट्राउज़र उन्होंने पहना है उससे भी हटा के आते हैं, कचरे को ब्रश करके आते हैं। ब्रश वो वाला टीथ वाला ब्रश नहीं, वो अलग ब्रश आता है वैसे। चलो आप कॉम भी मान लेना, बट कॉम से इनका नहीं हटेगा, ट्राउज़र वगैरह का ब्रश ही मानना पड़ेगा। और शर्ट मतलब जो उनने पोशाक पहनी है उस पे से भी हटा के आते हैं। वी विल ट्राई प्लान बी। वो कहता है अब अपन प्लान ट्राई बी, मतलब जो प्लान है, दूसरा प्लान है, बी नंबर का प्लान है, उससे ट्राई करते हैं। स्टैंड आउट ऑफ द अदर वे, वह अलग जगह पे चले जाते हैं, खड़े हो जाते हैं। मम सेड, मम्मी कहती है डोंट फेल अगेन, वापस मत गिरना। ओके ठीक है ना, वापस मत गिर जाना, जैसे चिल्ला के बोलती है ना अपनी मम्मियाँ भी अपने को। अब गिर के आई तो दिखाऊंगी, वैसे उन्हें बोला अब मत गिर जाना प्लीज़। ओके फेल अगेन, वापस गिरूंगा, सेड डैड। ऐसा कहते डैड कहते हैं फेल अगेन, मैं वापस गिरूंगा, ऐसा तुम्हें लगता है फनी जोक, कितना मजाकिया जोक करती हो तुम भी, ऐसे बोलते डैड है ना। देन ही स्वंग हिमसेल्फ अप ऑन द ब्रांच। डैड सोचते मैं कूदूंगा, ब्रांच पकड़ लूंगा, तो कूदते हैं और ऊपर की जो झाड़ियाँ होती है उसे पकड़ते हैं, बट वो तो टूट गई। डैड इतने भारी, उनको कौन संभालेगा, तो फिर वो इट्स ब्रोक, वो टूट जाती। डैड लैंडेड वॉल बैक ऑन द डेक। जो पिताजी है वो वापस ज़मीन की तरफ मुड़ जाते हैं, मतलब गिर जाते हैं। मम सेज स्टॉप इट, रुक जाओ, तुम तो तुम्हारी गर्दन तोड़वाओगे, यू विल ब्रेक योर नेक, तुम तो तुम्हारी गर्दन तोड़ाओगे। रबिश, पागल वागल हो गई हो क्या जी, मेरे साथ हो क्या रहा है ऐसे, और क्या हो रहा है मेरे साथ, आज मेरा दिन खराब है, ऐसे करके मतलब डैड बोलता है। नाउ वी विल ट्राई प्लान सी, चलो तो अब अपन प्लान सी अपनाते हैं, देखते हैं इसमें भी स्लिप होते हैं क्या। वैसे मैंने सुना है तो, बट मैं आपको स्टोरी के अंदर ही बताऊंगी, अभी नहीं बताऊंगी, वरना आप बोरिंग समझ के इसे छोड़ दोगे, फिर आप पढ़ोगे नहीं तो फिर चैप्टर पूरा नहीं हो पाएगा ना, तो फिर वापस गिरने का मैं नहीं कह रही। नाउ वी विल ट्राई प्लान सी, अब अपन अपना ट्राई प्लान करते हैं, प्लान सी को ट्राई करते हैं। थोड़ी मैं भी डकार ले लूँ, खाना खा के पढ़ा रही हूँ। चलो, easy a winking to climb like me, इस लाइन का अर्थ तो मेरे को भी नहीं आ रहा, तो चलो अपन अपने गूगल ट्रांसलेटर पे वापस आ जाते हैं। ओ ये तो गूगल ट्रांसलेटर की जगह क्या खुल गया, चलो अपन बोलते हैं। मैं मेरी आवाज़ में नहीं बोलूँगी, मैं थोड़े अलग आवाज़ में बोलूँगी। सॉरी, easy as winking to the climber, अरे climber like me, इसका है मेरे जैसे प्रवासी के लिए आसान है। अच्छा अब मैं समझ गई, मैं आपको बता देती हूँ, मतलब मेरे जैसे क्लिम्बर के लिए बहुत आसान है ये प्लान सी। तो चलो नेक्स्ट पेज। अब क्या फ़ोटो आती है, मेरे को पहले से सोच सोच के डर मतलब डर तो क्या, हंसी आ रही है कि वैसे मेरे को दिख रही है मेरी बुक में, बट फिर भी हाँ, ओहो ये क्या हुआ। चलो, देन ही क्लाइंब अप, जब भी डैड पिताश्री सबसे ऊंची दीवार पर, ऑन द गार्डन वॉल, सबसे ऊंची गार्डन की जो भी दीवार है पीछे दिख रही होगी, मैं आपको निशान भी बना के दिखाती हूँ। ये सबसे ऊंची है, तो नीचे कौन सी होगी, मैं तो ये सोच रही हूँ। ये ट्री यू जा रहा है, बिल्ली कूदती है, पापा ऊपर लटकते हैं, ऐसा तो चलो अपन पोयम में बताऊंगी इसकी कहानी की इसमें क्या हुआ। तो फिर गैस वॉट, अब अपन गैस कर रहे हैं ये क्या हुआ। ही डिड नॉट फेल, वो गिरे नहीं, वो चढ़ गए। ही गिव
he gave great leap and he landed flat in the crock of the tree trunk right on the cat. जो पापा थे वो बिल्ली बैठी थी ना उधर ही कूद गए, तो बिल्ली तो नीचे की तरफ कूदी, पेड़ से नीचे की तरफ कूदी. द कैट गेव अ यील एंड स्पैंग ऑन टू द ग्राउंड. बिल्ली ये जो है पापा उसकी तरफ कूदे, तो वो उसके ऊपर जहाँ पे वो बैठी थी उधर कूद गए. प्लान से सक्सेस हो रहा है ना. अब जो बिल्ली थी वो चिल्लाती हुई नीचे कूद गई. भाई ये तो प्लान ही उल्टा पड़ गया, ऐसा लग रहा है ना. प्लीज एज पंच टू बी अ सेफ साउंड. बिल्ली ऐसे म्याऊ जैसे अपन बोलते हैं ना, बच गए बाबा आज तो बच गए मरते मरते, वैसे बिल्ली बोली म्याऊ. मैं बिल्ली नहीं हूँ, पर हमारे घर पे भी रहते हैं बिल्ली के बच्चे, बट मैं उनका नेम नहीं बताऊंगी आपको, बहुत हंसी आएगी क्योंकि वो थोड़ा सा प्यार का नाम है. सो इट्स स्माइलिंग एंड स्मिर्किंग. बिल्ली मुस्कुराती हुई और ऐसे यूं मतलब मुंह बनाती हुई पापा की तरफ देखी. स्मग एज कैन बी. बुरी तरह से डैड फंस गए, बट पुअर ओल्ड डैड स्टिल वहीं पर लटके रह गए स्ट्रक अप द ट्री पर. बहुत हंसी आ रही है मेरे को तो, क्योंकि पापा जो थे वो पेड़ पे लटक गए और बिल्ली तो नीचे कूद के उनकी तरफ हंस रही है. देखो प्लान सी सक्सेस हुआ है, बट ऐसा नहीं कह सकता. डैड ने बहुत अच्छा प्लान बनाया है. डैड सबके लिए अच्छा प्लान बनाता है, डैड के लिए कुछ नहीं कह सकते अपन गलत. डैड जैसा प्लान बनाना चाहिए, ऐसा बुद्धिमानी का. मेरे जैसा होता तो कंकड़ फेंकता वो अपने आप कूदती, पर डैड ने तो इससे भी अच्छा प्लान बनाया. ऐसा प्लान तो कोई बना ही नहीं सकता. चलो अपन ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए अगली पोएम पर चलते हैं, वरना आप सोचोगे आज तो यही बातें करने बैठ गई. सॉरी. मैं लास्ट में आपको मेरी बिल्ली के बच्चों के नाम बताऊंगी. मेरे नहीं है, बिल्ली के ही हैं, पर हमारे घर में रहते हैं वो बिल्ली के बच्चे, बहुत क्यूट क्यूट हैं. तो मैं आपको बताऊंगी. चलो, गार्डन स्नेक हमारे घर में रहते हैं. जो स्नेक नहीं रहते, बिल्ली के बच्चे रहते हैं, बहुत क्यूट क्यूट. Garden snake. Have you ever seen a snake frighten a mangoes or getting into a hole? थोड़ी हंसी आएगी, बट ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आप भी सोचते रह जाओ. इसमें है जो अपन नेवले और सांप लड़ रहे हैं एक दूसरे से, और जो सांप है वो अपने होल के अंदर जा रहा है और स्विमिंग द रिवर, मतलब नदी में से तैरता तैरता आया. फिर एवरीवन ऑलमोस्ट एवरीवन सब लोग उसे देखते रह गए. बिलीव दैट स्नेक. हाँ ये तो सांप है, विश्वास नहीं हो रहा. आर डेंजरस, इतना खतरनाक. समार. ओहो आज तो क्या देख लिया. मोस्ट आर नॉट. मेरे को तो बहुत डर लग रहा है. रीड दिस पोएम. इस पोएम में उन्होंने पढ़ा अ हार्मलेस स्नेक. ये बिना परेशान करने वाला स्नेक है. गार्डन स्नेक पोएम में तो स्नेक ही होगा. गार्डन स्नेक यानी बगीचे का सांप. चलो तो अब पोएम पढ़ते हैं. मेरे को तो पोएम पढ़ने में बहुत इंटरेस्ट आता है. आई सी अ स्नेक एंड रन अवे. मैंने एक सांप देखा और मैं भाग गया. सम स्नेक आर डेंजरस. कुछ सांप बहुत डेंजरस होते हैं. डेंजरस होते हैं या नहीं होते? होते हैं ना. बहुत डेंजरस, बहुत खतरनाक. दे से वो बोलता है मम्मी मम्मी आज मैंने सांप देखा, बट मदर से. पर मम्मी कहती है दैट्स काइंड इज गुड. यह बहुत दयालु अच्छे सांप है. एंड ईट्स अप इंसेक्ट फॉर हिज फूड. ये अपने भोजन में इंसेक्ट्स यानी जो कीड़े मकोड़े होते हैं उनको खाते हैं. सो व्हेन ही विगल इन द ग्रास. यह फूली फूली घास जो होती है, विगल घास जो होती है, उसमें रहते हैं. मैंने ये सुना. आई विल स्टैंड असाइड एंड वॉच हिम पास. मैं उधर साइड में खड़ा हो जाऊंगा मम्मी, ऐसे बोला बच्चा मम्मी को. एंड वॉच पास, मैं उससे गुजरता हुआ देखूंगा. एंड टेल माई सेल्फ, और उसे मेरे बारे में बताऊंगा. देयर नो मिस्टेक.
इसलिए अपने को कोई मिस्टेक नहीं करनी चाहिए। इट्स जस्ट हार्मलेस गार्डन स्नेक। बच्चा अपने दोस्तों को कहता है ये बिना अपने को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ये तो गार्डन स्नेक है। मॉरियल एल सोनी ने लिखी है, बहुत अच्छी पोएम लिखी है बच्चों के लिए। तो गाइज अपन बाय भी कर लेते हैं। आज तो 25 मिनट हो गए मेरे को वीडियो बनाते बनाते, मेरे को तो पता ही नहीं चला यार। चलो दोस्त, अब मेरी तीनों पोएमें हो गई है, बट मैं बहुत खुश हूँ कि अपन ने आज तीनों पोएमें कर ली, मतलब सारी पोएमें हो गई अपनी तो, और वो भी कोर्स से हटी हुई। आपको अगर कोर्स देखना तो आपने देख लिया है। और मैं एक चीज़ बोलूँ तो आप ऐसे ही अच्छे से पढ़ते रहिए और आगे अच्छे मार्क्स लाते रहिए, और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। सब्सक्राइब तो एक बार ही करना, लाइक भी एक बार ही करना, वरना डिसलाइक हो जाएगा और सब्सक्राइब अनसब्सक्राइब हो जाएगा। घंटा है उसके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। और जो मेरे चैनल पे नया आया है, वैसे मेरे चैनल पे इतने लाइक नहीं हो रहे हैं अभी, तो प्लीज़ दोस्तों मेरे 100 सब्सक्राइबर तो करा ही दो। अभी तो 100 पे ही टिकी हुई हूँ मैं। 50 भी करा दोगे तो बहुत बड़ी बात है। हाफ सेंचुरी तो हो ही जाएगा। बट प्लीज़ गाइस, इसे जल्दी से जल्दी शेयर करो। आपको अगर मेरे समझाने का तरीका समझ नहीं आता है तो आप मेरे को बोल सकते हो, मतलब ऐसे कमेंट सेक्शन में लिख के भेज देना, क्योंकि अपने को पढ़ना है और पढ़ाई पे ध्यान देना है। तो चलो टाटा बाय बाय भी करना है, इतनी देर का वैसे ही वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है। टाटा बाय बाय, और खाना खा लीजिए, क्योंकि मैंने तो खा लिया है, डकार भी ले लिए 2-3 बार। तो चलो आप भी खा ही लीजिए। चलो बाय। तो पढ़ लिया है ना, अच्छे से याद कर लेना इन चैप्टर को। बाय गाइस, बाय फ्रेंड्स, बाय।